tells us that at all stages of our life, we do not make any such provision to the things other than Christ in our lives. और परमेश्वर ये हमसे चाहता है कि अपने जीवन के हर एक पल हर जगह में और किसी चीज की ओर ना जाए बल्कि परमेश्वर प्रभु यीशु मसीह को अपने The Lord is not interested in those people who want to compromise and just make provision for their own desires in our lives. और ऐसे लोगों को परमेश्वर नहीं चाहता जो कि समझौता करके अपने जीवन में किसी ना किसी तरीके से शारीरिक अभिलाषा को पूरा करने की कोशिश But we can see that these young people, they were determined that they will not defile themselves by falling down before this image in their life. और लेकिन हम देखते हैं कि ये जवान लोग जो थे उन्होंने निश्चय कर लिया था कि वो किसी भी तरीके से वो उसके आगे झुककर अपने जीवन को अशुद्ध नहीं Because they had in their heart that determination and they know the scripture that is written in the book of Exodus chapter 20 and verse 4 to 6. और निर्गमन उसका Chapter 20 verse 4 to 6. 20 से 4 से 6 तक जो लिखा है वो जानते थे Thou shalt not make unto thee any graven image or any likeness of anything that is in heaven above or that is in earth beneath or that is in water under the earth. Thou shalt not bow down thyself to them nor serve them, for I the Lord thy God am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children and the third and fourth generation of them that hate me. So these words were really ringing in the ears of these young people and they determined they shall not bow down at any cost to the image of the king. और ये वचन जो थे वो उन युवकों के कानों में गूंज रहे थे और उन्होंने पूरा निश्चय कर लिया कि किसी कीमत पर भी इस मूर्ति के सामने नहीं झुकेंगे. And so beloved we see in these young lives that they had the real determination even if they lose their own lives they are not going to bow down to the image of the king. और फिर हम देखते हैं कि इन लोगों ने अपने जीवन में निश्चय कर लिया चाहे उनकी जिंदगी क्यों ना चली जाए वो फिर भी इस मूर्ति के आगे नहीं झुकेंगे. The Lord wants us to be a people who are overcomers in every situation. और परमेश्वर हमें ये चाहता है कि हम ऐसे लोग हो जो कि हर परिस्थिति में विजयी रहें. And then we see that there are several things happening in these lives. और फिर हम देखते हैं कई चीजें इनके जीवनों में होती है. But we have no time to go into all that today. और लेकिन आज हम सब चीजों को नहीं देख सकते. I just want to leave a few thoughts with us. और लेकिन कुछ विचार मैं छोड़ना चाहता हूँ. That if you want to live a substandard life, और अगर आप सर से गिरा हुआ जीवन बिताना चाहते हैं, God shall not be pleased with you. तो परमेश्वर आपसे प्रसन्न नहीं होगा. God will allow disappointments and situations and loss and humiliation and criticism in our lives in order to bring us out as overcomers in His kingdom. और परमेश्वर चाहे वो हमारे जीवन में मायूसी को और आजमाइशों को परीक्षाओं को और कमजोरी को लाएगा जरूर इसलिए ताकि हम उन सब चीजों में से निकलकर एक विजयी बन सकें. Now, how is our priorities in our life? और हमारे जीवन में पहल कैसी है हमारी? Now, we may not see a big image of Nebuchadnezzar in our lives. और हम अपने जीवन में एक बहुत बड़ी मूर्ति जो नबूकदनज़र की थी उसको ना देख सकते हो. Other images in our lives standing very, very firmly in our lives. और लेकिन अपने जीवन में दूसरी मूर्तियां हम देखते हैं जो कि हमारे जीवन के अंदर खड़ी हुई है बड़ी दृढ़ता. I want to say that if you desire to be an overcomer, never compare your life with someone else, but look unto the Lord Jesus Christ, who is the author and finisher of our life. और मैं ये कहना चाहता हूँ अगर आप एक विजयी बनना चाहते हैं तो अपने जीवन की तुलना किसी और व्यक्ति से ना करें बल्कि हमेशा प्रभु की ओर ताकते रहें. We can see that in these young lives that God was glorified. और हम देखते हैं कि इन युवकों के जीवन के द्वारा प्रभु परमेश्वर को The name of the Lord was glorified because they decided in their heart that they will not defile themselves. और प्रभु का नाम वहां पर ऊंचा हुआ महिमा पाया क्योंकि अपने उन्होंने अपने जीवन में ये निश्चय कर लिया था कि वो उसके मूर्ति के आगे नहीं झुकेंगे. The Lord is preparing a people in this time. और इस समय के अंदर परमेश्वर ऐसे लोगों को तैयार कर रहा है. And God shall be pleased towards us if we have such determination in our hearts today. और परमेश्वर जो है वो हमसे प्रसन्न होगा अगर इस किस्म का निश्चय हमारे हृदयों में आज Let not our heart be troubled on any matter. और किसी भी चीज की हम चिंता न करें. Do not reason with God in our natural. और प्राकृतिक रूप से परमेश्वर के साथ Do not question God for the circumstances. और परिस्थितियों के लिए परमेश्वर से प्रश्न न करें. You are an overcomer. अगर आप विजयी हैं, you will never question God. तो परमेश्वर से आप कभी प्रश्न नहीं करेंगे. What was the confession of these young people? और इन युवकों का क्या इकरार था? Oh King, we are not going to bow down to your image. Our Lord is able to deliver us, but if not, we shall not still bow down to your image.
और उनका इकरार यह था कि आए राजा चाहे परमेश्वर हमें ना बचाए तो उसके हाथों में सुरक्षित होंगे. Beloved, that should be the confession of God's people. और परमेश्वर के लोगों का यही इकरार होना चाहिए. Do not murmur at the situations in our life. और अपने जीवन में जब परिस्थितियां आती हैं तो उनके ऊपर बुड़बुड़ाना नहीं है. Let us really press on with God. और लेकिन हम परमेश्वर के साथ आगे बढ़ते चले जाएं. When we look into chapter 3 verse 15. और जब तीसरे अध्याय के 15 वचन को हम देखते हैं. You see, we see that some of the people were not very happy with these young people. और हम देखते हैं कुछ लोग जो थे वो इन लोगों से खुश नहीं थे इन तीनों से. And they just immediately wanted a kind of, you know, reason to report against them. और वो किसी भी कारण को लेके एकदम उसकी रिपोर्ट राजा से करना चाहते थे. And we see that there is so much such things happening all over. और हम देखते हैं कि चारों ओर ऐसी चीजें हो रही. You know, that we see even in our own children. और अपने बच्चों में भी इसको पाते हैं. I see that at home. घर में देखते हैं. You know, when Evelyn does something wrong, और अगर Evelyn जो है कोई काम गलत कर देगी, and Jolly will come and ask me, और Jolly दौड़ के मेरे पास आएगी, she will come and ask me, Daddy, shall I bring stick? और वो एकदम से कहेगी कि मैं वो छड़ी ले आऊँ क्या? That was the condition of the princes and the rulers here. और यही हालत थी उन शहजादों की और वो जो अधिकारी थे. They were watching for these young people. और वो इन युवकों को ताक रहे थे, देख रहे थे. And they saw that these people have never bowed to the image of the king. और उन्होंने देखा कि वो राजा की मूर्ति के सामने ये लोग नहीं झुके. And then they came immediately to the king. और वो एकदम से राजा के पास आए. 12 we see here. 12 वचन में हम देखते हैं. There are certain Jews whom thou hast set over the affairs of the province of Babylon. Shadrach, Meshach, and Abednego, these men, O king, have not regarded thee, they serve not thy gods, nor worship the golden image which thou hast set up. It's written here, they have not regarded thee. और यहाँ पर लिखा है कि उन्होंने तेरा आदर और मान नहीं किया. So here we can see that there was so much jealousy in these hearts that they were looking for one opportunity to report against these men. और यहाँ पर हम देखते हैं उनके हृदयों के अंदर इतनी जलन थी इन तीनों के विरोध की. कोई भी मौका उनको मिलता तो एकदम से जाकर शिकायत करते राजा से. They have said here that they have not regarded thee. और यहाँ पर कहा है कि तेरा मान उन्होंने नहीं किया. You know, it's by such words that they can win the favor of the king. और वो ऐसे शब्द थे जिनके द्वारा वो उस राजा को हासिल कर सकते. See, by refusing to bow down before the image, they have not refused or it is not the meaning that they did not regard the king. और उस मूर्ति के सामने झुकने का ना झुकने से इसका मतलब ये नहीं है कि उन्होंने राजा की जो आदर और इज्जत नहीं करी. बट इट्स दैट दे गेव फ्री एमिनेंस टू गॉड एंड देन वॉट एवर दे विल डू अकॉर्डिंग टू गॉड्स वर्ड. और बात यहां पर यह थी कि उन्होंने पहल जो थी वो परमेश्वर को दी और फिर परमेश्वर के अनुसार जो भी करना था बाद में वो होता. सो हियर वी कैन सी दैट देयर वाज सो मच ऑफ जेलसी अमंग द कोलीग्स इन देयर लाइफ. और फिर हम यहां पर देखते हैं कि उन लोगों के जो उन अधिकारियों के नीचे थे उनके जीवन के अंदर इतनी जलन थी. सी इन आवर लाइफ वी विल सी दैट इन द प्लेस ऑफ आवर वर्क इन द सोसाइटी वेयर वी आर लिविंग देयर शैल बी मेनी मेन हु शैल नॉट बी वेरी हैप्पी टुवर्ड्स अस. और हमारे जीवन में भी हमारे काम करने की जगह में ऐसे बहुत से लोग हो सकते हैं जो कि हमसे जलते होंगे, जो हमसे खुश नहीं होते. And they will be waiting for one opportunity to say something against you. और वो कोई भी छोटे से मौके की तलाश में होते होंगे कि आपके विरोध कोई बात कही जाए. But I want to say that in that situation, God wants us to be overcomers. और लेकिन मैं ये कहना चाहता हूँ ऐसी परिस्थिति में भी परमेश्वर जो है वो चाहता है कि हम विजयी. All these people came and reported against them. और ये सब लोग आके और उन्होंने शिकायत करी उनके विरोध. एंड येट वी कैन सी दैट दे वर नॉट मूव्ड इन देयर स्टैंड टुवर्ड्स गॉड. और फिर भी हम देखते हैं कि वो परमेश्वर के विरोध नहीं हुए और उसके सामने. लेट्स रिटर्न टू वर्स 15. और फिर हम 15वें वचन को जाते हैं. नाउ बी रेडी दैट एट व्हाट टाइम यू हियर द साउंड ऑफ द कॉर्नेट द फ्लूट द हार्प साल्ट्री एंड दिल्सिमर एंड ऑल काइंड्स ऑफ म्यूजिक ही फॉल डाउन एंड वर्शिप द इमेज which I have made well, but if ye worship not, ye shall be cast the same hour into the midst of a burning fiery furnace, and who is that God that shall deliver you out of my hands? So here we see that the king was giving them one more opportunity. That means the king's heart is towards these young people. और यहाँ पर हम देखते हैं कि वो राजा जो है इनको एक और अवसर देता है
ताकि वो झुक जाएं और उनको सजा ना मिले इसका मतलब यह है कि उस राजा का हृदय जो था वो इन युवकों की ओर था एंड वी कैन सी द प्राइड दैट इज इन द हार्ट ऑफ दिस किंग और हम देखते हैं कि वो घमंड जो था अभिमान जो था इस राजा के हृदय में ही सेड हु इज दैट गॉड हु शैल डिलीवर यू फ्रॉम माय हैंड और उसने कहा कि वो कौन परमेश्वर है जो मेरे हाथ से तुम्हें बचा सकता है वी फेस सच सिचुएशंस इन द सेक्युलर वर्ल्ड और अपने काम की जगहों में संसार में हम इन चीजों को देखते हैं बिफोर सम पीपल इन अथॉरिटी और जब हम देखते हैं कि हमारे अधिकारी जो हम पर ऊपर होते हैं डू समटाइम्स साउंड दैट आवर लाइव्स आर इन देयर हैंड्स और कभी कभी तो ऐसा लगता है कि हमारे जीवन उनके हाथों में ही है बट यू नो दैट जीसस क्राइस्ट स्पोक बिफोर पायलट और लेकिन आप जानते हैं कि प्रभु यीशु मसीह ने पिलातुस को क्या जवाब दिया इफ इट वाज नॉट परमिटेड फ्रॉम अबव यू गॉट नथिंग टू डू विद मी और प्रभु यीशु ने कहा कि ऊपर से अगर तेरे को अधिकार ना मिलता तो तू कुछ भी नहीं कर पाता सो हियर बिलीवर वी सी दैट द वंडरफुल पिक्चर दैट दिस पीपल वर नॉट मूव्ड इवन दो द किंग स्पोक ऑल दीज हार्ड वर्ड्स टू देम और हम यहां पर देखते हैं कि ये तीन युवक जो थे उन्होंने अपने हृदय को कमजोर नहीं किया जबकि के राजा ने इतने सख्त शब्द उनसे कहे I want to tell you that in any circumstances, let us not doubt the love of the Lord towards us. और मैं ये कहना चाहता हूँ किसी भी परिस्थिति में हम परमेश्वर के प्रेम के ऊपर शंका न करें शक न करें. Do not doubt. कभी शक न करें. But always trust in God's love towards us. और बल्कि परमेश्वर के प्रेम को जो हमारे लिए है उसको पूरा विश्वास. You know what was the reply of these young people? और इन युवकों का क्या उत्तर था? 16वां वचन. Shamlet, Meshach, and Abednego answered and said unto the king, O Nebuchadnezzar, we are not careful to answer thee in this action. Hallelujah. और 16वें वचन में वो तीनों युवक कहते हैं कि हाय नबूकदनेस्सर राजा हम नहीं समझते कि हम तेरे को इस चीज का जवाब दें. Second translation says that we are not there's no use of giving you an answer about this matter. और कुछ translations ऐसे कहते हैं कि कोई फायदा नहीं इन चीजों के उत्तर देने का. We are not bound to give you any kind of answer towards this question. और तेरे को जवाब देने के लिए हम मजबूर नहीं है. Because you cannot understand those things. क्योंकि उन चीजों को तुम नहीं समझ सकते. So we can see that they never doubted the love of God, but they were resting in the love of God in their lives at that particular time of trial in their life. और हम देखते हैं कि उन्होंने परमेश्वर के प्रेम पर कभी शंका नहीं की लेकिन वो परमेश्वर के प्रेम में स्थिर रहे उस समय के अंदर. Faith words here, verse 7, if it be so, our God whom we serve is able to deliver us from the burning fiery furnace, and he will deliver us out of thine hand, O King. और 17वें वचन में हम देखते हैं देख हमारा खुदा जिसकी हम बात करते हैं हमको आग की जलती भट्टी से छुड़ाने की कुदरत रखता है और आए बादशाह वही हमको तेरे हाथ से छुड़ाएगा एंड देन सेज बट इफ नॉट बी इट नोन अन टू द ओ किंग दैट वी विल नॉट सर्व दाई गॉड्स नॉट वर्शिप द गोल्डन इमेज विच दाउ हैज सेट अप और नहीं तो आया बादशाह तुझे मालूम हो कि हम तेरे माबूदों की बात नहीं करेंगे और उस सोने की मूरत को जो तूने नसब की है सजदा नहीं करेंगे दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन ए टेम्पररी डिलीवरेंस इन देयर लाइफ और वो जो है अपने जीवन में जो थोड़े वक्त की उनको मुक्ति मिली है उसके लिए उनकी कोई But we can see that they were so much interested in really standing up for God and not even in one situation bowed themselves to this image. और लेकिन हम देखते हैं कि उनकी पूरी रुचि जो थी वो केवल परमेश्वर की ओर थी कि उसी के साथ वो खड़े रहे और एक भी बार उस मूर्ति के सामने वो ना झुके Beloved, in our lives, God shall help us to stand situation when we really grow and understand the love of God in our lives. और जब हम हमारे जीवन में परमेश्वर चाहे ऐसी परिस्थितियां लाकर देखता है हमें जब हम परमेश्वर के प्रेम के सामने साथ में खड़े होते हैं You see, there are some people who quote Romans chapter 8 and verse towards the end. और कुछ ऐसे लोग हैं जो कि रोमियो 8 अध्याय की अंतिम पद को बताते हैं एज अ बिग लिस्ट ऑफ थिंग्स दीज थिंग्स विल नेवर सेपरेट अस फ्रॉम द लव ऑफ गॉड और ये चीजें जो हैं वो हमें परमेश्वर के प्रेम से कभी अलग नहीं कर सकती डेथ नो लाइफ नो पॉवर्टी नो रिचेस दीज थिंग्स ऑल रिटन देयर और कोई भी कर्ज या गरीबी या कमजोरी या बीमारी कोई भी चीज अलग नहीं Now, कर सकती Now, many a time the confession is that when a man has been living in, you know, in a life that is not pleasing to God, he comes, Lord, all these things, Lord, will never separate. You still love me. और एक व्यक्ति जो कि ऐसे जीवन के अंदर रहता है तो वो आके प्रभु से कहता है कि प्रभु ये सब चीजें जो है मेरे को कभी अलग नहीं करेगी क्योंकि तू मुझसे प्रेम करता है तू मुझसे फिर भी प्रेम करता है चाहे मेरा जीवन कैसा भी क्यों ना हो एंड ऑल दिस प्रॉब्लम्स दैट विल नेवर सेपरेट मी फ्रॉम योर लव और ये सारी समस्याएं जो जीवन में है ये मेरे को कभी तेरे प्रेम से अलग नहीं करेगी Paul did not mean by writing these things और पौलुस जो था वो इन चीजों को लिखने में असली मतलब उसका ये नहीं था But what he meant was that even if these things shall come into our life, we shall still be rest assured. We can be rest assured that we will be still in the love and care of the Father. और लेकिन कहने का अर्थ ये था कि अगर से हमारे जीवन में ये सारी चीजें आएंगी भी, लेकिन फिर भी हम उस पिता के प्रेम और उसकी सुरक्षा में रहेंगे. Now these people could say along with Paul those words.
और ये लोग जो थे पौलुस के साथ में ऐसे शब्द कह सकते थे they are in a moment going to be thrown into the fiery furnace and they say we are going to say that we cannot be separated from the love of God even in that furnace और फिर वो जब के कुछ ही समय में उनको आग की भट्टी में डालने वाला है वो ऐसा कह सकते हैं कि उस भट्टी के अंदर भी हम परमेश्वर के प्रेम से अलग नहीं हो सकते Now the Lord loves us and that love will send us even into that fire we will go there और परमेश्वर हमसे प्रेम करता है अगर वो प्रेम जो है हमें उस आग में भी डाल देता है हम वहां जाएंगे That is faith वो विश्वास है The word of God says in the book of Hebrews that some by faith died और इब्रानियों में परमेश्वर का वचन कहता है कि कुछ विश्वास के द्वारा मर भी गए So beloved there are times that you know the whole life of ours may be shaken but let us not doubt his love towards us और ऐसा समय भी आएगा जीवन के अंदर कि पूरा जीवन हमारा हिल जाएगा लेकिन हम उसके प्रेम में कभी शंका ना करें Now when we look at the lives of these young people we can so draw so much of strength by seeing the resting of their lives in the love of God in that situation और जब हम इन तीन युवकों के जीवनों की ओर देखते हैं तो हम देखते हैं उसमें से हमको बहुत कुछ मिलता है कि वो परमेश्वर के प्रेम में कितने बंधे हुए थे They said our God is able to deliver us और उन्होंने कहा कि हमारा परमेश्वर जो है वो हमारा छुटकारा दे सकता है But even if the Lord is not delivering us और अगर हमारा परमेश्वर हमें ना भी छुटाए yet we are not going to bow down to your image और फिर भी हम तेरी मूर्ति के आगे नहीं झुकेंगे So we see that these young people were determined to rest in the love of God and whatever comes out of that will be God's perfect will for their lives aur phir hum dekhte hain in teeno yuvakon ke jeevan mein ki wo parmeshwar ke us prem uske vishram mein bandhe hue the aur usme se chahe koi bhi cheez kyun na aati uska samna karne ko tayar I just got the Jerusalem Bible I'm not going to read it all aur I just want to read a few verses from this aur main Jerusalem Bible saath laya hu aur isme sab cheez to nahi padunga lekin kuch vachan main padh ke bataunga This translation is very good aur ye translation jo hai bahut acha hai and there are a few things written very wonderfully here aur kuch cheeze bahut hi achhi tarike se shandar tarike se likhi and you know when these people were in the fiery furnace aur jab ye log us aag ki bhatti mein the see it is written in the word here that the king said You come on, you heat up this furnace 7 times more than now. और फिर बादशाह ने राजा ने कहा था कि इस भट्टी को 7 गुना ज्यादा और तेज कर दिया जाए. What is the meaning of that? उसका बात क्या है? The glory is going to be sevenfold. तो वो महिमा जो है वो 7 गुना बड़ी होगी. If the furnace is going to be heated 7 times, the glory is going to be sevenfold. और अगर वो आग की भट्टी 7 गुना बड़ी बढ़ाई गई है, तो महिमा जो है वो भी 7 गुना बढ़ेगी. They are not threatened by even the furnace being heated up 7 times. और उनको 7 गुना की उस भट्टी को बढ़ाने की से उनका कोई डर भय नहीं है. They are rested in the love of God. वो परमेश्वर के प्रेम में विश्राम कर रहे हैं. These last days. और मैं ये कहना चाहता हूँ इन अंतिम दिनों में दैट शैल कीप अस विल बी रेस्टिंग इन द लव ऑफ गॉड अनक्वेश्चनेबली और केवल एक ही चीज जो हमें बचा सकती है वो यह है कि परमेश्वर के उस प्रेम में हम विश्राम करें और कोई प्रश्न न करें दोस पीपल लॉर्ड इफ यू लव मी यू डू इट दे विल नेवर बी सीन एनीमोर और ऐसे लोग जो ये कहें प्रभु अगर तुम उसे प्रेम करता है ऐसा कर तो वो ऐसे कभी नहीं उनको देखा जा सकता दे विल नॉट बी सीन अराउंड यू और वो आपके इर्द गिर्द देखे भी नहीं जाएंगे रिमोट वेरी सून और बहुत जल्द गायब हो जाएंगे एबल टू स्टैंड द डे ऑफ द लॉर्ड और वो प्रभु के दिन के सामने खड़े नहीं हो सकेंगे द ओनली थिंग दैट शैल कीप अस इन दिस डे विल बी आवर रेस्टिंग इन द लव ऑफ गॉड अनक्वेश्चनेबली और एक ही चीज जो हमारी सुरक्षा है वो ये है कि हम उस परमेश्वर के प्रेम में बंधे रहें और कोई प्रश्न सिचुएशन इज 7 times हीटेड अप और नॉट और चाहे वो परिस्थिति 7 गुना ज्यादा बढ़ाई गई है या नहीं व्हेन वी लुक एट द एग्जांपल ऑफ एलाइजा और जब एलिया के हम उदाहरण को देखते हैं वी कैन सी दैट ही टोल्ड द प्रॉफिट्स ऑफ बेल यू पोर इन अ वाटर ऑन द ऑल्टर एंड आल्सो लेट द सेंजेस देयर बी आल्सो फिल्ड विद वाटर और हम देखते हैं कि एलिया ने उनसे कहा कि इस बलि को देने के जब दे रहा था बाल के लिए कि वो पानी तुम और ज्यादा डालो और चारों तरफ की खाई जो है उसको भी पानी से said, Now after that I will pray to my God and fire will come down और तब उसने कहा कि मैं परमेश्वर से प्रार्थना करूंगा और वो आग आएगी सो बिलीवर इट इज द सुपरनैचुरल वर्क ऑफ गॉड और ये परमेश्वर का ही ऐसा काम है जो कि जो गैर कुदरती है दैट ही हीटेड दिस फायर फॉर द 7 टाइम एंड गॉड टुक द ग्लोरी 7-fold इन दैट सिचुएशन और उस राजा ने उस भट्टी को 7 गुना ज्यादा बड़ा कर दिया और to
See you.
Namashadev. Vendiya Namashadev.